सेंट फुलफिल कॉलेज ऑफ आर्ट्स कॉमर्स साइंस पनवेल हैव स्टार्टेड द लेक्चर सीरीज मार्सिव राष्ट्रीय मातृभूमि सीएसआईटी डिपार्टमेंट सब्जेक्ट नेम इज सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट लेक्चर 5. टुडे वी विल डिस्कस हियर अबाउट द डीलिंग द अनसर्टेनिटी दैट इज रिस्क इवैल्यूएशन. अब व्हाट इज रिस्क इवैल्यूएशन? प्रोजेक्ट ए माइट बी अपीयर टू गिव अ बेटर रिटर्न देन द बी बट इट कुड बी अ रिस्क हियर. Risk evaluation is a process to determine the significance of each risk. They are divided into two types. One is qualitative and next is quantitative. For a riskier project, could be use a higher rate of discount. We'll go with the what is qualitative risk. Qualitative risk analysis, such as rating a probability and the impact, should always be a performed. This allows you to quickly personalize and rank your risk. See, what happens is qualitative, जो रिस्क की प्रोबेबिलिटी है वो बढ़ जाती है, तो दिस विल क्लिक अस, और ये हमें थोड़ा ज्यादा इनहांस करती है कि हमें पता चले, क्विक इनहांस करती है कि व्हाट इज द फर्स्ट प्रायोरिटी ऑफ इट वुड बी अ फर्स्ट रैंक इन योर प्रायोरिटी, कौन से रिस्क को मैनेज करना है. नेक्स्ट इज क्वांटिटेटिव रिस्क. क्वांटिटेटिव एनालिसिस इज नॉट ऑलवेज परफॉर्म. दिस एनालिसिस रिक्वायर्स मोर टाइम बट इम्प्रूव data to aid in a risk making. What happens here when you are going for the risk analysis process? Data has been transferred always, and whatever the project is having a risk analysis is not that we, it takes some matlab quickly nahi ho sakta, isko bahut time lagta hai isko resolve karne ke liye. See, why we are evaluating this project risk, we cannot respond to all the risk, neither we should actually. मतलब सारे रिस्क को हम सॉल्व नहीं कर सकते, हमें करने भी नहीं चाहिए, बट जो प्रायोरिटी बेसिस पे जो कोई रिस्क है वो हम उसको सॉल्व करने की डिमांड रख सकते हैं. वी कैन कम्प्लीट द डिमांड्स ऑफ दिस चेंजिंग. सी, दिस एड्स इज डिटरमाइनिंग वेयर यू विल स्पेंड योर लिमिट टाइम्स एंड एफर्ट्स. वी इवैल्यूएट इन ऑर्डर बाय यू नीड टू हैव अ ग्रेट इम्पैक्ट. Second, to respond wisely and appropriately. Third is to assign the resources suitably. See, when there is an issue and when we are going to analyze this risk, and when you we have to respond all those risks. हमें जब इस रिस्क को रिस्पॉन्ड करना है तो तीन चीजों का ध्यान रखना चाहिए. एक, सबसे पहले to have a greatest impact. मतलब 80% of impact will be from the 20% of the risk. What will the vital few things that we should not, that will have our greatest impact on minimizing the threats and maximum opportunities. Second hai, to respond wisely and appropriately. Hame goal dhyan mein rakhna hai ki hamara goal kya hai. Customer ne diya hua hame jo goal hai, jo project ka jo goal hai wo yaad dhyan rakhna hai, uske hisab se isko determine karna hai ki iska risk kaise solve kiya jayega, aur wisely matlab smartly. Third one is to assign the resources suitably. Assign your most skilled, knowledgeable resources to the project which is the greater risk. जहाँ पे बहुत ज्यादा रिस्क है वहाँ पे हमारे सबसे बेहतरीन एक्सपर्टीज, जिनको अच्छा सा नॉलेज है, वो हम उनमें लगा सकते हैं कि वो प्रोजेक्ट यूज कर सके, मतलब वो प्रोजेक्ट सॉल्व करने में हेल्प सके. फिर वहाँ पे कुछ हम बोल सकते हैं कुछ डायमेंशन है जहाँ पे रिस्क को डिवाइड करके रखा है. See, there are some dimensions जहाँ पे very low, low, medium, high, very high दिया है. This is nothing but a risk rating. These scales allow us to greater dimension that are commonly used from lower to medium at the high scale. जहाँ पे normally this technique is with a larger and the more complex project with the term that have experience with the risk assessment. Two dimensional techniques also used to rate this possibility and the impact. हम बोल सकते हैं कि एक ऐसा डायग्राम बोल सकते हैं या तो एक टेम्पलेट बोल सकते हैं जहाँ पे रिस्क को इवैल्यूएट कर सकते हैं हम लोग, लोअर वेरी लो से टू लोअर टू हाई स्केल तक. मतलब वो रिस्क कितना मॉडरेट है, जिस येलो में एनालाइज की मॉडरेट है, मतलब ठीक है उसको नेग्लेक्ट कर सकते हैं वाला, मतलब इतना सीरियस नहीं है बट कर सकते हैं. Red, orange determines that it is hazardous. It has to be solved and मतलब वो थोड़ा सा ज़्यादा नुकसान करेगा हमारे प्रोजेक्ट को.
एंड रेड इज ऑफ कोर्स डेंजर, मतलब हमारा प्रोजेक्ट फेल ही होना है. सो वी हैव टू लुक आफ्टर इट. ग्रीन इज दैट नॉट हजारियस, इट कैन बी मॉडरेट, मतलब इसको यूज हो सकता है आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं है. दिस मेक्स इट सेंस दैट जब भी कोई प्रोबेबिलिटी दिखा रहा है कॉन्सिक्वेंस में, हमें पता होना चाहिए कि उसको क्या प्रायोरिटी देकर हमें इस प्रोजेक्ट को सॉल्व करना है. दिस इज अ रिस्क इवैल्यूएशन. रिस्क को सॉल्व करना मतलब रिस्क इवैल्यूएट करना, रिस्पॉन्ड करना रिस्क को. नेक्स्ट इज स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट. आई कैन से दैट स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट इज बेस्ड ऑन द ओजीसी अप्रोच. इनिशियल प्लानिंग डॉक्यूमेंट्स इज द प्रोग्राम मैंडेट डिस्क्राइबिंग अ न्यू services, capabilities that program should deliver, how an organization will be improved, fit with existing organizational goals, a program director appointed, a champion for the scheme. See, what happens in this, delivering a strategic program is an essential part of a delivering complex strategic change. They differ fundamentally from projects in their constructions, plannings, and delivery. They are not simply a big budget programs. Or the big projects. What happens here? When the program management is a virtual discipline for organization wishing to ensure that value is delivered from significant investment in change, following some of the interactive challenges, we will generate and share a meaningful plans to put the workshop experience into a workplace practices. What happens here? Jab bhi hum koi strategy plan karte hain, तो वो बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स में तो इन्वेस्ट होना ही है, बट हमारे स्मॉल स्मॉल प्रोजेक्ट्स जो प्रायोरिटी बेसिस पे हैं वो भी कम्प्लीट है. लेकिन जो सिंपली बिग प्रोजेक्ट्स होते हैं उनमें प्लानिंग, कंस्ट्रक्शन, डिलीवरिंग ऑन टाइम, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है. दिस विल मेक अस टू अंडरस्टैंड, मतलब वो स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए कि जहाँ पे हमें प्रोजेक्ट्स ऑन द टाइम डिलीवर होने चाहिए, उसकी इनिशियल प्लानिंग क्या होनी चाहिए, डॉक्यूमेंट मैंडेट रखने चाहिए, उसकी कैपेबिलिटीज क्या है, और हमें ऑर्गेनाइजेशन को भी इम्प्रूव करना चाहिए. जो भी एक्सिस्टिंग ऑर्गेनाइजेशन के जो गोल्स है, जो फिट हो रहे हैं उन गोल्स में, उनको भी नयापन क्या दे सकते हैं, उस पर हमें ध्यान देना है. दिस इज ऑल अबाउट द स्ट्रैटेजी विल हेल्प अस टू अंडरस्टैंड अबाउट द प्रोजेक्ट. वो रिकॉग्नाइजिंग दैट the highly interactive two model workshop uses six challenges to ensure to the full to assure you again of full appreciation of a successful program management approach. Recognizing, as I thought, it's a leader that the person should understand that how the project should be implemented. Yahan pe hum dekhenge ki wo project kaise strategy ko manage karna hai. First hai governance hai. Next is organizational change and management. Third is framework process, strategy, continual improvement, assessment. This is a cycle we can say, or this is a relation hai jo hume use jo hume help karta hai ek other strategy maintain karne mein. Simple basis mein strategy matlab kya, ek plan hai ya koi achhe se deal ya achha sa idea hai jo hume project ko improve karne mein help karega. Next one is benefit management. Benefit management is an identification, definition, planning, tracking, realizing of benefits. Benefits realization is a practice of ensuring that benefits are delivered from outputs to outcome. Providing an organization with a capability does not guarantee that this will prove benefit avenues need for benefit management. This has to be outside the project. Project will have been completed. Therefore, done a program level to carry this out, you must define it, expect benefits, analyze the balance between the cost and benefits, plan how benefits will be achieved, allocate responsibilities of their achievements, monitor achievements of benefits. यहाँ पे benefits management दिया गया है. See, जब हम कोई project बनाने को लेते हैं, जब हम कोई project बनाते हैं, तो हमें याद रखना चाहिए कि benefits ऐसे ही नहीं मिलते. हमें थोड़ा सा help, मतलब बहुत सारे work, बहुत सारा hard work करने के बाद project
क्वालिटी और क्वांटिटी के हिसाब से कस्टमर को हम जब डिलीवर करते हैं तो कस्टमर व्हेनेवर ही इज गोइंग टू फील हैप्पी विद दिस आवर प्रोजेक्ट, ही विल बी हैविंग अ विल बी गिविंग अस अ बेनिफिट्स ऑन इट. जब भी हमें बेनिफिट्स मिलते हैं हमें बैलेंस होना चाहिए कि जो कॉस्ट यूज हुआ है उस प्रोजेक्ट बनाने में और हमें उस प्रोजेक्ट का बेनिफिट मिला है, मतलब कॉस्ट निकाल के जो बेनिफिट्स मिल रहे हैं हमें वो हमें ज़्यादा ही होने चाहिए. इन ऑर्डर टू फैसिलिटेट बेनिफिट रियलाइजेशन ड्यूरिंग द एक्सटेंशन प्रोजेक्ट ड्यूरेशन, बेनिफिट मैनेजमेंट इज नीडेड एज एन द एडिशनल एक्टिविटी रिक्वायर्ड टू ट्रांसलेट रिक्वायरमेंट्स दैट हैव बीन एक्सपीरियंस्ड इन द टर्म ऑफ बेनिफिट्स. बेनिफिट्स टिपिकली हैव अ टैंजिबल वैल्यू आइडियली एक्सप्रेस इन द मनीटरी टर्म टू जस्टिफाई द इन्वेस्टमेंट. दे आर ऑफन रिलीज समटाइम्स आफ्टर द ट्रांजेक्शन इन टू यूज. हेंस अकाउंटेबिलिटी फॉर बेनिफिट्स रियलाइजेशन रेस्टिंग विद द स्पॉन्सर्स. जब भी हम कोई बेनिफिट्स के बारे में सोचते हैं या बोलते हैं तो वॉट एवर स्पॉन्सर्स आर हैविंग अस या जो भी स्पॉन्सर्स है हमारे स्पॉन्सर जो हमें हेल्प करेंगे उसके बेनिफिट्स भी याद रहते हैं. सपोर्टिंग विद दिस हाउ द बेनिफिट्स एंड व्हाट इज अ व्हाट द प्रोजेक्ट विल हैव द सक्सेस. सी जब भी अच्छा बेनिफिट्स या कोई व्हेन द प्रोजेक्ट इज सक्सेस इज अ सैटिस्फेक्शन ऑफ स्टेक होल्डर नीड टू मेजर बाय द सक्सेस क्राइटेरिया एग्रीड बाय द स्टार्ट ऑफ द प्रोजेक्ट. Success is a relative concept judged by a stakeholder and the role of a project. Okay, it will explore the perceptions of a success and benefits, facilitate and agree the positions as far as possible. जब भी benefits management या benefits organize benefits निकाले जाते हैं तो बोलते हैं ना bonus मिलना वगैरह ये सब उसपे customers को मतलब customers उसपे relax रहते हैं कि अगर प्रोजेक्ट अच्छा बना तो गेट अ बोनस एंड ऑल. तो जो भी टीम मेंबर्स हैं टीम वर्क्स है वो थोड़ा सा दे वर्क प्रॉपरली विद देयर यूज. दिस माइट इंक्लूड मैंडेटरी रिक्वायरमेंट इंप्रूव क्वालिटी ऑफ सर्विसेज इंक्रीज प्रोडक्टिविटी मोर मोटिवेटेड वर्क फोर्सेस इंटरनल मैनेजमेंट बेनिफिट्स रिस्क रिडक्शन इकोनॉमीज रिवेन्यू एनहांसमेंट एलरेशन एंड स्ट्रेटेजिक फिट्स. Remember, a project may fail not through poor management, but because it should be never have been started. A project may make a profit, but it may be possible to do something else that makes even more profit. A real problem is that it is an often not possible to express benefits in accurate and financial terms. Project with the highest potential returns for the highest most risky. जो प्रोजेक्ट बड़ा है जो प्रोजेक्ट बहुत रिस्की है वही ज्यादा पोटेंशियल क्रिएट करता है व्हेन द बेनिफिट्स आर देयर. ओके हम बेनिफिट्स को एक प्रोजेक्ट फेलियर में या प्रोजेक्ट इसमें नहीं ढूंढ सकते. अगर प्रोजेक्ट फेल भी हो गया बट उसका नॉट थ्रू द मतलब उसका पुअर मैनेजमेंट की वजह से नहीं बट उसका ठीक से स्टार्ट ही नहीं हुआ होगा इसलिए. सो जब भी है प्रोजेक्ट का जो हम प्रॉफिट डिसाइड करें इट इज पॉसिबल to do something else that make you more profit. Thank you. We will get with the next lecture.